दोस्तों, आईपीएल 2025 के रिस्टार्ट को लग सकता है ग्रहण। बेंगलुरु में बारिश बन सकती है। विलेन, जी हां, इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल के 18वें सीजन का रिस्टार्ट आज से हो रहा है, लेकिन 2025 के सीजन की बहाली पर बुरा असर पड़ सकता है। 17 मई को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु, आरसीबी और कोलकाता नाइट राइडर्स केकेआर के बीच बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में मैच शेड्यूल है, लेकिन इस मैच के दौरान भारी बारिश का अनुमान है। ऐसे में आईपीएल 2025 का रीस्टार्ट फीका पड़ सकता है और फैंस को निराशा हाथ लग सकती है। क्रिकेट से जुड़े और न्यूज की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।